अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप? ठीक ठाक, उम्मीद करते हो खैरियत से होंगे। दोस्तों मेरे पास एक वीवो Y12 S मोबाइल आया है। इसका साउंड का मसला है। ठीक है दोस्तों, ये साउंड नहीं है, स्पीकर लगा हुआ है। स्पीकर लगा के आपको दिखाता हूँ, तो इसका साउंड जो है ना बिल्कुल नहीं आ रहा। साउंड का मसला है, तो मैं स्पीकर लगा के आपको इधर से दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने ये लगा लिया। ठीक है, इसकी इसका ड्रम लगा लिया स्पीकर वाला, तो बाकी आवाज़ नहीं आ रही। इस पे किसी तरह का कोई काम नहीं हुआ दोस्तों। इसको बिल्कुल ये फ्रेश है। तो ये नीचे वाली थोड़ी साइड इसकी हीट हो रही है दोस्तों। बाकी ये मैं शील हटाता हूँ, ये वाली। इधर हमारा ऑडियो ऐसे होता है दोस्तों, मैं ये हटा के आपको चेक कराता हूँ और इसका जो है ना ये चेक करते हैं इसमें क्या इशू है। ठीक है दोस्तों। अच्छा दोस्तों, मीटर को लगाना है डायोड मोड पे। डायोड मोड पे लगाने के बाद तो मैं आपको ये साउंड ऐसे चेक कराता हूँ। तो दोस्तों ये है ऑडियो ऐसे AVINCNIC। ठीक है, 87339। तो ऑडियो ऐसी है ये दोस्तों। तो इसके साथ जो कंपोनेंट लगता है, इसका GR चेक कर लेते हैं। ठीक है, GR आएगा, वोल्टेज फिर चेक करेंगे। तो ये इस पे GR आ रहा है। ठीक है, इस पे ये लगे रेजिस्टेंस, इसको चेक करते हैं, इधर भी आ रहा है। इसको चेक करते हैं, इधर भी आ रहा है। इसको चेक करते हैं, तो इधर भी आ रहा है दोस्तों। ठीक है, तो ये ठीक है। ये इधर चेक करते हैं, ये ओके है दोस्तों। तो इधर चेक करते हैं, तो ये देखिए दोस्तों, इस पे हमें कोई रीडिंग नहीं आ रही दोनों साइड पे। ठीक है, तो एक तो ये हो गया दोस्तों। दूसरा ये हो गया, ये ऑडियो ऐसी है दोस्तों। तो ये जो पॉइंट है ना, ये जो पॉइंट जो वैल्यू नहीं दे रहा, ये स्पीकर का आउटपुट प्लस पॉइंट है ये। ठीक है दोस्तों, ये वाला प्लस है, ये वाला नेगेटिव है ये। ठीक है, आउटपुट नेगेटिव। तो प्लस वाला जो है ना ये नहीं आ रहा। एक दफ़ा इसको हीट देते हैं, पेस्ट डाल के चेक करते हैं कि इसकी रीडिंग आती है या नहीं आती है। बाज़ दफ़ा सेट गिरता है, थोड़ा सा पॉइंट डैमेज और डिस्कनेक्ट हो जाता है, और बाज़ दफ़ा ऐसी ख़राब हो जाती है दोस्तों। और बाज़ दफ़ा ये होता है दोस्तों कि इस पे जो है ना आपको रीडिंग भी मिलेगी, सारा कुछ मिलेगा, सब सारा कुछ ओके होगा, लेकिन सेट जो है ना आवाज़ नहीं देगा। ये साउंड ऐसे ही ख़राब होते हैं दोस्तों। इस तरह का भी जो है ना ये होते हैं ये। तो मैं चेंज कर लेता हूँ दोस्तों ये। तो इसको मैंने हिलाया थोड़ा सा पेस्ट डाल के। ठीक है, ये डाल के देखते हैं, तो अब इस पे कोई वैल्यू आ रही है। तो ये देखिए दोस्तों, जैसे मैंने हीट दी है, इस पे वैल्यू आ रही है। ठीक है, ये देखें। ठीक है दोस्तों, अब इस पे वैल्यू आ चुकी है। ठीक है, ये देखें, पहले वैल्यू नहीं आ रही थी, अब जो है ना ये 375 इस पे वैल्यू आ चुकी है। तो मतलब ये सेट गिरने से जो है ना इसकी साउंड चली गई थी। इसको हीट दिया है, इसको चेंज भी नहीं किया, अब इसकी जो है ना वैल्यू आना स्टार्ट हो गई है। लेकिन प्लस पे जो है ना अब इसकी वैल्यू आ गई है। ठीक है, 426 साइज। ये बोर्ड जितनी ठंडा होगा ये अपनी वैल्यू इधर ये कि 500-550 पे ये आ जाएगा। तो बोर्ड ठंडा होता है, फिर इसका रिजल्ट चेक करते हैं दोस्तों कि इसकी ऑडियो आ गई या नहीं आई। अच्छा दोस्तों, ये बोर्ड ठंडा हो चुका है, तो अब इसको लगाते हैं। लगा के इसको चेक करते हैं दोस्तों कि अब क्या रिजल्ट आता है। ठीक है, बाकी वैल्यू तो आपके सामने आ गई थी इस पे। ठीक है, ये साउंड ऐसी होता है। तो इसका जो प्लस वाला पॉइंट था वो वैल्यू नहीं दे रहा था। गिरने से, ठोकर लगने से इस तरह हो जाता है दोस्तों। बाकी इसको चेक करते हैं, ऑन करके देखते हैं कि इस पे साउंड आई है या नहीं आई। वैल्यू के हिसाब से इसको 100% जो है ना इसकी आवाज़ आनी चाहिए दोस्तों। तो बाकी देखते हैं, जिससे ऑन हो जाए। तो ये ऑन हो चुका है दोस्तों। अब इसकी आवाज़ आ चुकी है। जैसे ही मैंने लॉक खोला है, तो साउंड इसकी आ चुकी है दोस्तों। मैं आपको चेक भी करा देता हूँ। ठीक है, तो इस छोटा सा मसला था, गिरने से जो है ना दोस्तों इस तरह होता है बाज़ दफ़ा कि साउंड चली जाती है। ये देखें दोस्तों। ठीक है, तो
ये इतनी ही आती है, ठीक है दोस्तों। अल्हम्दुलिल्लाह इसका जो है ना साउंड वाला मसला जो था इसका वो हल हो चुका है, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में आपको कुछ ना कुछ ज़रूर सीखने को मिला होगा। मेरी वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।